जिन्ना चर कोई भी इंसान अपने आप को ना समझे मैं कौन हाँ, वो तरक्की नहीं कर सकता। सो ये चीज़ को लैके उस तो बाद नंबर 2 ते आउंदा तुसीं मैं जिंदगी के हराए पलों चो तुहानूं कुछ दस रहा। मैं अपने आप को बहुत प्यार करदा। नंबर 2 ते बी अ डिसिपलिन पर्सन। पंचुअल होना तुहाडा जिंदगी का सब तो बड़ा राज है। जे 7 बजे उठना तो 7 बजे ही उठना, जे 5 बजे रोटी खानी तो 5 बजे ही रोटी खानी है। मेरे को बड़ा अदारा है, हफ्ते में कितनी बारी मेरा नाश्ता बनया टेबल ते रह जाता, क्योंकि मैनू लगता मैं 9 तो लेट हो जाना दफ्तर पहुंचने, जब कि मैनू उत्थे किसी ने कुछ नहीं कहना गए नू, पर मैं सूल का पक्का आया, मैं 9 तो पहला ही दफ्तर पहुंचना। तो मिसिज भी कहे जी मैं की गल हुई, खाना खा के चल जाएंगे। सो बी लव योरसेल्फ, बी अ डिसिपलिन पर्सन। पंचुअलिटी जिहड़ी कहते आ समय नूं पाबंद होके चलना जिंदगी की सब तो बेहतरीन चीज़ है, जिन्हों असी अक्सर जमाते नहीं गए, अपनाते नहीं है। 11 बजे जाना सी, सो वाट 12 चल गए, की होया? वो घंटा तो जिंदगी का बहुत लंबी चीज़ हो जाती है। जो असी 5 मिनट भी जिंदगी के रोज़ खराब करते हैं, मान लो औसतन साड़ी आज 80 साल आ, तो टाइम गिन के देखो कितना टाइम तुसी बेफजूली च पाता। इत्थे मैं पंजाब आना, टाइम की प्लीज़ आई एम सॉरी टू से बहुत ही कदर नहीं की जाती, देखी जो होएगा। सो मैं जरूर आस रखांगा जिन्हें भी अज बच्चे ग्रैजुएट हुए ने, जिन्होंने सर्टिफिकेट मिलने ने, किट्टां मिलनियां ने, मशीनां मिलनियां ने, उन्होंने मैं बहुत बहुत बधाई देना। संस्था को बहुत बधाई देना जिन्होंने बहुत बड़ा उपराला किया है। तो बच्चों एक वीर जी हुणे कह के गए ने, इत्थे जाके रुक ना जाओ, जो तुसी सीखिया है तो उत्ते भी सीखण वाली कोई चीज़ है, वो जरूर मन च रखियो। ਉਹਦੇ ਲਈ हो सकता ਅਸੀਂ भी संस्था ਨਾਲ गल करिए, कोई होर चीज़ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ पैदा की जा सके। सो बहुता समा ना लेंदा होया मैं जिथे ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦਿੰਦਾ, संस्था का धन्यवाद करदा। भलाई साहब एक आरन ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ देना चाहिए, वैसे बहुत वधिया उपराला संस्था कर रही है।